वेलकम बैक टू स्पीड गैराज। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा हम अपनी कार को ईजीएस्ट वे क्या रहेगा वॉश करने का। अपनी कार को हम ईजीएस्ट वे से कैसे वॉश कर सकते हैं अपने घर पे। प्रोसेस को करते हैं स्टार्ट। सबसे पहले हमें एक डस्टर चाहिए होगा जो ये सारी डर्ट वगैरह रहेगी वो हटाने के लिए। पूरी कार से पहले हम डर्ट डालेंगे। जब भी आपकी कार पे ऐसे डस्ट हो, यहाँ पे आपने कभी भी सूखा कपड़ा नहीं चलाना। उस सूखा कपड़ा चलाने की वजह से आपके जो कार का पेंट होएगा उस पर स्क्रैचेस पड़ सकते हैं कार पेंट पे आपके। उसको प्रिवेंट करने के लिए हम पहले एक डस्टर की मदद से सारी डस्ट हटा लेंगे। फार्मूला 1 का कार वॉश हम यूज़ कर रहे हैं, कार्बोना वॉश एंड वैक्स। ये कार वॉश का ये फ़ायदा है कि हमारी कार पे एक पूरी वैक्स भी हो जाती है। हमें इसका एक आधा ढक्कन लेके इस मग में डालना है एंड वाटर के साथ शेक करके। आप ऐसे बकेट का भी यूज़ कर सकते हैं, पर मैं मग का यूज़ कर रहा हूँ। आपको इसका मैं प्रोसेस दिखाता हूँ क्या प्रोसेस रहेगा। ये हमने एक ढक्कन मग में डाल देना एंड बाकी वाटर। टाइटली इसको क्लोज कर लेना। एक हम कार वॉश ग्लव का भी यूज़ कर रहे हैं। प्रोसेस को करते हैं हम स्टार्ट। जो फ्रेगनेंस है वो बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है। फॉर्म इस पे आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा बन रही है। जैसा कि हमारी कार वॉश हो सकती है, आप रिजल्ट देख ही सकते हैं ये F1 के हमारे कार वॉश का। अगर आपको आज की वीडियो में कुछ भी बढ़िया लगा तो बी श्योर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। स्टे ट्यून्ड फॉर नेक्स्ट वीडियोस। थैंक यू गाइस फॉर वॉचिंग।